Hello aspirants. So prelims 2024 is done and the dust has settled for the examination and the market will be buzzed with too many amounts of the answer keys and the speculation about what would be the expected cutoff. But before that, I would suggest you people to take a proper rest. You have all sacrificed a good amount of time of yours for this preparation. You have done a huge amount of hard work and we here at Smartwork Labs are very proud of you people, right? So for next 2-3 days, I want you to relax. I want you to have proper food. I want you to visit your home. I want you people to just take a certain amount of days off. Because see, in these days, you won't be able to do your main preparation well, right? And you won't be able to give 100% of what you have. So what I suggest is that aap chota sa break lo, 2-3 days, 4 days break lo, taki aap properly energize hoke wapas se aake preparation karo mains ki, theek hai? तो बिकॉज यार पिछले 90-100 दिनों से आपने काफी अमाउंट ऑफ हार्डवर्क को पुटअप किया होगा और आप काफी ज्यादा ड्रेन आउट हो गए अपनी एनर्जी के साथ. सो यू नीड दोज एनर्जी बैक. सो आई थिंक गोइंग टू होम और मीटिंग योर फेवरेट पीपल और जस्ट हैंगिंग अराउंड विद योर फ्रेंड्स इज समथिंग दैट इज गोइंग टू हेल्प यू टू गेट दोज एनर्जी बैक, राइट? सो आई वुड सजेस्ट यू पीपल टू टेक अ प्रॉपर ब्रेक, राइट? एंड सेकेंडली सर, दे आपको ये भी पता है कि देर वुड बी लॉट ऑफ स्पेकुलेशन अबाउट व्हाट अ कट ऑफ वुड बी, राइट? So my team here at Smartwork Labs, we have evaluated and we have met a sample amount of students and what we have seen is that ki about 90 is something, if you are scoring 90 marks as a general candidate, it is something that is very much a safe zone. So anything above 90, I consider it as a safe score, and anything around 87 to 90 is something which should be dicey, but you should not be counting yourself out because there would be a change in answer keys by 1-2 questions and anybody who is getting 85 would be getting 90 in the final score. So I think 85 to 90 is a decent amount of score from where you should be starting your prelims preparation. So here what we have come to a conclusion is that 90 would be the upper limit for the cutoff. Iske do teen reasons hain. Ek reason to basically ye hai ki paper itna easy tha nahi. Although after what we have seen in the after what we have heard about the paper just after the examination is that the paper was easier in comparison to 2023 and readable questions the known questions the poly questions dominate kar rahe the, but we have to keep certain things at we also have to consider certain things as well. For example, the amount of heat wave that was there and the amount of pressure the students go through. Bahar se paper kafi easy lagta hai, but sometimes when you sit and solve the paper in examination environment, it was a tough paper. It is something that if I'm going through the paper, what I can see is that this is the paper what was there in 2022 and the expected cutoff in 2022 was 87-88. So I do think that would be a general cutoff for this year as well. Although CSAT has not played that much of a major role in reducing the cutoff as it did in 2023. Utna bada role CSAT ka nahi tha, CSAT ka role kam tha, CSAT ka paper relatively easy tha, but phir bhi comprehensions kafi tough aaye hue the. जिस हिसाब के कॉम्प्रिहेंशन टफ आए थे, इससे बहुत सारे लोग जो कॉम्प्रिहेंशन पे डिपेंड करके जाते हैं उनके पेपर खराब हुए सीसैट में. तो सीसैट उतना इजी भी नहीं था, तो वो भी फैक्टर प्ले करेगा. बट मेजॉरिटली हमें इस बात को बहुत अच्छे से कंसीडर करना चाहिए कि इफ यू आर गेटिंग लेट से एनीथिंग अबाउट 85, यू शुड नॉट बी वेस्टिंग योर टाइम. एज अर्लियर आई हैव सेड दैट यू शुड बी टेकिंग गुड अमाउंट ऑफ ब्रेक, दैट इज 2-3 days टू हेल्प योरसेल्फ आउट ऑफ दिस रेटिफिकेशन दैट यू हैव डन इन प्रीलिम्स. तो आप उतना ब्रेक लो, बट आफ्टर 21st आई थिंक यू शुड बी स्टार्टिंग योर मेन प्रिपरेशन एंड वी हियर एट स्मार्टवर्क लैब्स आर गोइंग टू प्रिपेयर अ डिटेल्ड प्लान फॉर यू पीपल. सो हाउ वी आर गोइंग टू हेल्प यू इन मेन प्रिपरेशन, हाउ वी आर गोइंग टू मेंटर यू, व्हाट आर द डिफरेंट एस्पेक्ट ऑफ कोर्सेज दैट वी आर गोइंग टू लॉन्च सो दैट यू एस द मेन्स प्रॉपरली, राइट? एंड द वीडियो विल बी अपलोडेड ऑन 21st of June. बाय द टाइम यू कैन टेक अ प्रॉपर ब्रेक, राइट? और ज्यादा आंसर कीज में चेक करिए, आपने एक दो आंसर कीज लगा लिए, व्हाट एवर द मार्क्स यू आर गेटिंग, दैट इज गोइंग टू बी सफिशिएंट, राइट? इफ यू आर स्कोरिंग मोर देन 90, या बार बार आपके मार्क्स बढ़ेंगे नहीं या कम नहीं होंगे, बल्कि वो आपको बहुत ही बड़ा मेंटल फटीक देगा. और ये सारी चीजें ऐसी है जो मैं नहीं चाहता कि आप अभी फेस करें. ऑल दोज मेंटल फटीक एंड ऑल दोज क्या कहते हैं बैड थॉट दैट इज कमिंग इन योर माइंड, जस्ट व्हाट एवर यू हैव डन इज डन, रिलैक्स and start preparing from 21st. Because see, you only have 90 days for preparation, and in those 90 days, if you are just going through all these keys and wasting more amount of time, what is going to happen is that you are going to waste your own time, right? And the competition is tough, so we have to start early. So by 21st, we are going to start, and all the detail about the programs that we are going to launch is going to be updated on our website as well. Along with the website, we are also going to make a detailed video, as I already mentioned, right? So दो तीन फैक्टर्स हैं इसके वजह से हम लोग कंसीडर कर रहे हैं 90 इज अ डिसेंट मार्क, 90 इज अ डिसेंट स्कोर फॉर एनी जनरल कैंडिडेट. एंड अकॉर्डिंगली आप अगर ओबीसी की बात करते हैं तो ओबीसी शुड बी अराउंड 88, ईडब्ल्यूएस शुड बी अराउंड 84-85. तो प्रिपरेशन को आप स्टार्ट कर सकते हैं इसके बाद, ठीक है?
और अभी ऐसा भी हो सकता है कि बेसिकली क्या है कि देयर आर चांसेस दैट पीपल माइट से द कट ऑफ माइट गो टू 100-105, ये सारी चीजें। मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ भी होने वाला है क्योंकि पेपर इतना भी इजी नहीं था। आई हैव सीन पेपर इन 2017, आई हैव सीन पेपर ऑफ 2018, 2019 और वो सब पेपर इन दिस पेपर से काफी अलग हुआ करते थे। एलिमिनेशन ऑल्दो इज बैक इन दिस पेपर, देयर आर सर्टेन क्वेश्चंस व्हिच कैन बी सॉल्व थ्रू एलिमिनेशन, बट आई डोंट थिंक देयर वाज एम्पल अमाउंट ऑफ क्वेश्चंस इन साइंस एंड टेक एंड एनवायरमेंट वेयर दोज एलिमिनेशन ट्रिक्स वर वर्किंग प्रॉपर्ली। सो ये सारी चीजें भी इंपैक्ट करती हैं, right? People would be getting marks, there would be certain people in your library, in your let's say in your PG or somewhere who would be getting 120, but हमेशा ही exceptions हुआ करते हैं, ऐसा नहीं है। आप किसी भी exam paper कैसा भी होगा, even in 2023 I have seen people getting 125 plus marks, so हमेशा ऐसे लोग होते हैं, उनके marks से cutoff decide नहीं होता, उनके marks से ये decide नहीं होता कि cutoff कहाँ जाएगी, right? What I have seen in Smarter Labs and all the institute is that majority of people are falling around 85 and 90. So where the majority of the crowd is, the cutoff also goes to the same place. So I think it anything around 90 is something which is very decent and something which is a, which can be called a safe score, right? So I want you people to concentrate from 21st onward till then. Have just do whatever you want to have. आपको वर्ल्ड कप के मैचेस के हाइलाइट देखने हैं, आपको मूवीज देखनी है, पंचायत देखना है, आपको जो करना है करो, बिकॉज आफ्टर 21st आई थिंक यू शुड बी गेटिंग बैक टू योर लाइब्रेरी सीट्स, योर स्टडी टेबल, एंड यू हैव टू वर्क हार्ड फॉर मेंस, बिकॉज सी दिस इज गोइंग टू बी वेरी इंटरेस्टिंग 90 डेज। मेंस इज मच टफर इन कंपैरिजन टू व्हाट वी आर गोइंग टू सी इन प्रीलिम्स, बिकॉज इन मेंस यू हैव टू राइट रेगुलरली, एंड बाय राइटिंग आई मीन्स दैट यू हैव टू फोकस एंटायरली ऑन द कंटेंट मेकिंग एज वेल एज ऑन राइटिंग मोर अमाउंट ऑफ आंसर्स। सो दिस इज समथिंग विच इज गोइंग टू ड्रेन यू आउट, राइट? गर्मी बहुत ज्यादा है, अपना ध्यान रखिए। जो लोग घर पे गए हुए हैं उन लोगों के लिए बहुत सिंपल सी हिदायत है कि आप लोग अगर हो सके, अगर आप इस बात के लिए सर्टेन हैं कि यू आर गेटिंग मोर देन 90 मार्क्स, सो आई वुड रिक्वेस्ट यू पीपल टू कम बैक एंड स्टार्ट योर प्रिपरेशन एज अर्ली एज पॉसिबल, बिकॉज यू डोंट हैव मच अमाउंट ऑफ टाइम। एज अर्लियर यूपीएससी हैज रिड्यूस द अमाउंट फॉर, पहले तो क्योंकि पहले प्रीलिम्स 26 को था, तो देयर वाज एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम, बट बिकॉज द प्रीलिम्स हैज शिफ्टेड टू 16th, सो आई थिंक यू हैव लेस अमाउंट ऑफ टाइम दिस ईयर अराउंड फॉर मेंस, तो उतना फोकस नहीं करेंगे। रिगार्डिंग द कोर्सेस वी आर गोइंग टू अपलोड अ डिटेल वीडियो बहुत जल्दी, और उस डिटेल वीडियो को आप लोग देखिएगा किस तरीके से हम प्लान कर रहे हैं, कैसे हम हेल्प करेंगे, वो चीजें काफी क्लैरिटी लाएगी आपके लिए, ठीक है? सो थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो, ऑल द वेरी बेस्ट फॉर योर रिजल्ट्स, एंड अबाउट द रिजल्ट्स आई थिंक द रिजल्ट विल बी आउट अराउंड 30th, आई डोंट थिंक दैट इट इज गोइंग टू कम बिफोर 30th ऑफ जून, आई थिंक फ्रॉम 30th टू 5th ऑफ जुलाई समवेयर दैट दे आर गोइंग टू रिलीज द रिजल्ट। So you have ample amount of 10 days in which you can at least cover ethics or essay. So we are going to come up with the video for that as well. ठीक है, तब तक के लिए just चीजों को धीरे-धीरे start करते हैं, और ज़्यादा panic मत करिए। All those people who are stuck in between 80 to 90, I think you have ample amount of chances to pass prelims. You should not be giving up. कोई haphazard decision मत लीजिए, कोई भी ऐसे decision मत लीजिए जहाँ पे ऐसा हो कि बाद में आपको उस चीज के लिए परेशानी हो कि ये decision मैंने क्यों ले लिया, मैं पास हो रहा हूँ और मैंने 20 दिन waste कर दिए। तो लेट्स स्टार्ट अगेन, गिव वॉट एवर वी हैव फॉर दीज 10 डेज, रिजल्ट जब भी आएंगे हमसे स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है? कोई इशू नहीं है। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो वंस अगेन, एंड विल स्टार्ट फॉर मेंस प्रिपरेशन फ्रॉम 21st ऑफ जून, टिल देन बाय।